वीडियो बना रही हो, गेहूं कटवावेगी तेरी मम्मी। हाँ मेरी मम्मी मुझ पे? हाँ तुम पे। मैं इंटरनेशनल जादूगर हूँ, मैं जादूगर पे गेहूं कटवावेगी। हाँ भाई बहुत इन वीडियो पे पेश ना खावेगी, स्त्री और की मिस्त्री दोनों ने पेश करती हो। चल कहाँ चलो? आगे आ जाओ, हाँ? आगे चलो। अरे इसका हाँ कछु रुपा ले दे के समझा लियो, 100-200 रुपया दे दूं। कच्चू ना अरे भाई मैं जादूगर हूँ, ऐसे मत कर बाबा के गेहूं ये कटवावे। पकड़ो हाथ में। अच्छा लगा।